तोता एक अमरूद का पौधा लगाया और उसमें पानी दे रहा था। फिर कबूतर बोला, भाई तू रोज पानी देना मत भूलना। फिर तोता बोला, अरे मैं रोज आता हूँ, बाकी काम हवा कर लेगी। 3 दिन बाद पौधा सूख गया। तोता बोला, लगता है इसे धूप ज्यादा लग गई। फिर चूहा बोला, नहीं भाई तू पानी देना भूल गया था। तोते ने फिर नया पौधा लगाया और इस बार रोज उसे पौधे पर पानी देता था। फिर कुछ हफ्तों में पेड़ बड़ा हो गया और उस पर अमरूद लगे। तब तोता खुशी से चिल्लाया और बोला, देखो मेरे अमरूद उग गए। फिर कबूतर बोला, वाह भाई अब अमरूद बांट भी दे। फिर तोता हंसकर बोला, पहले फोटो लूंगा फिर खाऊंगा। फिर तीनों पेड़ के साथ फोटो क्लिक किया और बहुत रोने लगा, क्योंकि अभी तक इस वीडियो को किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।